ये गाड़ी के पास पहुँचे, अभी साफ़ सुथरा कर लेते हैं गाड़ी। ये केबिन का लुक है और रहा अपना ये लो चार्ट। दो कितना कचरा है, साफ़ सुथरा करते रहिए उस्ताद लोग। कर लिया है, अभी इंजन को साफ़ कर लेते हैं। केबिन हो गया मेरा। हेल्पर भाई, गाड़ी देखो, ऐसा साफ़ सुथरा करने का इंजन। जब साफ़ सुथरा करेंगे ना तो जिधर हाथ जाएगा वहाँ पे पता चलेगा कौन सा बोल्ट लूज है, कौन सा टाइट है, क्या फॉल्ट है, वो समझ में आएगा जब भी गाड़ी आप साफ़ करेंगे। हाँ, जब हेल्पर लोग जब साफ़ करते हैं तभी पता चलेगा, उस्ताद को बोलेगा कौन सा बोल्ट लूज है, इंजन में क्या प्रॉब्लम है, वो सब बताने का। तब समझ में आएगा कि हाँ ये चीज़ ये फॉल्ट होता है।